में जंग बंदी माहदे के तहत फलस्ती मजाहमती तनजीम हमास की जानब से कल मजीद चार इसराइली मगवी खुवात को रहा किया जाएगा कैदियों के तबादले में इसराइल की जानब से एक सौ अस्सी फलस्तियों को रहा किए जाने का इम्कान है ख्याल रहे कि उन्नीस जनवरी को फलस्तनी मजाहमती तंजीम हमास के अस्क्री विंग अलस्म के मजामत कारों ने हजारों लोगों की मौजूदगी में इसराइली या गमाली खुवात को इंटरनेशनल रेड क्रास के हवाले किया था अरब मीडिया के मुताबिक हमास ने इसराइली मग़वियों को इंटरनेशनल रेड क्रास के सुपुर्द कर दिया रहा होने वाली ख़्वातिन में 24 साल रोमी गोनन 28 साला बरतानवी नजाद एमली दमरी और 31 साला वरुण स्तंबर खैर शामिल थी जिसके जवाब में इसराइल ने नब्बे फ़लस्तीनी कैदियों को रहा किया था ताहम अब हमास कल मज़ीद चार मगवी इसराइली ख़्वान को रहा करेगी अमरीकी मीडिया के मुताबिक मुआहदे के तहत पहले मरहले में छब्बीस मज़ीद इसराइली यरगमालियों और सैकड़ों फ़लस्तीनी कैदियों की रिहाई मुतव है ये मुआहदा पांच हफ्ते जारी रहने का इम्कान है फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास के अस्करी विंग अलकसाम के मज़ातकारों ने हज़ारों लोगों की मौजूदगी में इसराइली रगमाली ख़्वात को रेड क्रास के हवाले कियााहदे के तहत इसराइली फ़ौज गज़ा के कुछ इलाकों से पीछे हटेगी और ग़ज़ा में इंसानी इमदाद की फ़राहमी में इज़ाफ़ा किया जाएगा दूसरी जानब इसराइली फ़ौज की फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयां जारी हैं शुमाली ़ज़ा में साफ पानी के वाहि प्लांट को तबाह कर दिया है मग़रबी किनारे के जनीम शहर में इसराइली फ़ौजी ऑपरेशन का चौथा रोज है जिसमें अब तक चौदह फ़लस्तीनी शहीद और चालीस से ज़ायद ज़म्मी हो गए हैं तीन हज़ार फ़लस्तीनी ख़ानदान नक़ल मकानी पर मजबूर हो गए